हेलो दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल में। और मैं लेकर आया हूँ आपके लिए आज यहाँ पे डीजे मिक्सर 3 चैनल का ये मिक्सर है न्यू मार्क M4। आप सभी जानते होंगे इसके बारे में। तो आज करेंगे इसकी डिटेल्स, जानेंगे इसकी डिटेल्स और करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों, वीडियो चालू करने से पहले आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को करें सब्सक्राइब। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, फ्रंट में हमें यहाँ पे एक मिक्सर की पिक्चर देखने को मिल जाती है। यहाँ पे न्यू मार्क लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। नीचे M4 यहाँ पे दोनों साइड पे देखने को मिल जाता है। साइड में भी न्यू मार्क M4। पीछे कुछ डिटेल्स देखने को मिल जाती है। और जैसे कि यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा होगा, यहाँ पे मेड इन ताइवान लिखा हुआ है, तो ये मेड इन ताइवान वाला है। और चलिए इसकी डिटेल्स कुछ देख लेते हैं, इसकी कर लेते हैं अनबॉक्सिंग। तो अनबॉक्सिंग कर लेते हैं हम इसकी। और ये हमें यहाँ पे एक इसका अडाप्टर देखने को मिल जाता है। और ओरिजिनल वाले में आप कभी देखेंगे, ओरिजिनल वाले में ऐसी ये फॉर्म हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। ये हमारा मिक्सर हो जाता है। तो दोस्तों, फ्रंट की डिटेल्स में यहाँ पे न्यू मार्क का यहाँ पे ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। फोनो लाइन का हमें यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है, A, B और C तीनों चैनलों का। और ये जो लाइन आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये माइक्रोफोन का एक इसमें ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। एक माइक्रोफोन आप इसमें यूज कर सकते हो, जिसके लिए माइक का ट्रेबल, बेस और गेन का भी यहाँ पे आप इसमें काम कर सकते हो। बेस और ट्रेबल भी आप सेट कर सकते हो इसी के अंदर। फर्स्ट चैनल में हमें यहाँ पे गेन, ट्रेबल, मिड और बेस, ऐसी तीनों चैनल पे अभी हमें देखने को मिल जाता है। और ये मेन मास्टर हमें यहाँ देखने को मिल जाता है, उसका यहाँ पे इंडिकेटर हमें देखने को मिल जाता है। नीचे इसके क्यू गेन और क्यू मिक्स और ये फर्स्ट, सेकंड, थर्ड हेडफोन के लिए अभी हमें देखने को सिलेक्शन हमें देखने को मिल जाता है। फेडर की क्वालिटी 5 में से मैं इसको 4 नंबर दूंगा। बेस्ट है इस प्राइस में इस ऐसी क्वालिटी मिलना। और ये हमें लेफ्ट राइट फेडर हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ये माइक का, ये हेडफोन का यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है। नीचे हेडफोन लगाने का हमें यहाँ पे मिल जाता है। बैक की डिटेल्स की दोस्तों मैं बात करूं तो यहाँ पे हमें सबसे पहले ऑन ऑफ स्विच का यहाँ पे बटन देखने को मिल जाता है। उसके बाद M4 की हमें यहाँ पे ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। नीचे यहाँ पे पावर इन के लिए ऑप्शन देखने को मिल जाता है। मास्टर, रिकॉर्डिंग, फर्स्ट चैनल, सेकंड चैनल, थर्ड चैनल का हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और ये माइक्रोफोन का जो ऑप्शन मैंने आपको बताया था वो देखने को मिल जाता है। ऊपर न्यू मार्क की ब्रांडिंग हमें देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों, ये देख सकते हो आप, यहाँ पे मैंने कनेक्शन कर लिए हैं। सिंपल कनेक्शन मैंने यहाँ पे करे हैं। ये अपना फ़ोन लगा रखा है। फ़ोन के लिए ऑक्स केबल टू RC मैंने यहाँ पे पीछे पहले चैनल पे मैंने लगा दी है। और इनपुट के लिए मास्टर मैंने एक केबल डाल के सीधे ये इनबिल्ट मॉनिटर के अंदर मैंने पैच कर दिया है। और कर लेते हैं इसकी एक बार हम टेस्टिंग। यहाँ से मैं प्ले कर दूंगा सॉन्ग। यहाँ से मैंने यहाँ से प्ले करा और ये स्लाइड उठा दी।
वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताना। हो परचेस करने के लिए शो रहा होगा आपको कॉन्टैक्ट नंबर, इस पर आप जा सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। बाकी लाइक करना ज़्यादा से ज़्यादा, शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा, इस वीडियो को सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। मिलते हैं किसी अच्छी वीडियो में।